I'll definitely hear it. To understand my view and my work with you regarding the letter which has been written by former C.P. Bombay to Honorable Chief Minister Maharashtra. Later, I got the copy. It's not signed letter. Later, there's two parts. In one part, is regarding certain allegations against Home Minister. And second part, is Home Minister's direction to the CP against his advice, FIR registered in the case of 7th M.P. Denkar, who committed suicide in Mumbai, and Mumbai Fellowship registered that case. That was the direction of the Home Minister. Advice of the CP was, though the suicide was in Bombay, let Denkar to Dev and Daman, and whatever the case was there, regard Dev and Daman administration, so it should be given to Dev and Daman administrative setup. That was his advice. You understand? Allegations against Home Minister, which is a serious allegation, is Home Minister has instructed some of the staff members of Bombay Police they should collect 100 crores per month and hand over to him. You see, this particular allegation he has mentioned, he also said in letter, he has briefed Honorable Minister and me too, even sir. In his briefing to me and his letter which I read, there is no information about actually collection of money or actually money has been transferred or handed to CM and not CM, Home Minister or his staff. This is an allegation. Regarding CP has mentioned my name, it is true that he met me. When he met me in connection was suppose his transfer, which government of Maharashtra was going to issue the orders. He discussed with me and he said at that time there was a serious discussion, even today that discussion is serious there, regarding certain issue of Mr. Ambani's residence and certain sensitive material was somewhat near to Ambani's residence in particular vehicle. This vehicle found certain sensitive things and
When London police started investigating and media also started collecting information, one thing was brought to the notice. The vehicle was in the custody of late Harin, who was an automobile dealer. Vehicle was taken from him by one of the police sub-inspector whose name is Wadi. Vehicle was used to keep explosive near the house of Sri Ambani. Media in Mumbai started collecting information about this Wadi and some other people. Wadi, after getting information, I was told he was police sub-inspector. He was suspended about 16 years back and recently he was reinstated in service. The decision to reinstate in service was neither taken by CM or Home Minister. It was taken by CP himself. And he was reinstated and immediately he was given very important sensitive assignment. Now that Wadi is under arrest now. I don't know whether it is ATSF or not. They are investigating. One of the agencies has taken this into arrest. The gentleman Hiren, who is now, who was assassinated, his wife has made a complaint to the police. The Wadi is responsible for her husband's murder, or death. You can say death, it's a murder. So there is a specific allegation against this officer by deceased wife. Then question comes, is this in the area of operation of Mumbai police? Two, it happened the vehicle which was used by police officer was in the custody of fellow whose assassination has been made. Three, deceased wife has taken the specific name of particular police officer. And when Mr. Commissioner of Police met us, these questions were asked to him. And he suggested we go in depth and we investigate.
But now, when government took conscious decision to shift him from Bombay Commissioner to the Home Guard, I think then he made such a wild allegation. Prior to shifting him from Bombay Police, in 2 or 3 weeks' time, he never mentioned a single thing or he never made any allegation against Home Minister. All these allegations, when action was taken against CP Bombay and he was shifted from there to, as per his thinking, less important department. Now for us, he made the allegations. It is a prerogative of the Chief Minister to take appropriate decision. And CM has full authority to take decisions regarding allegations, inquiry about these allegations. So one aspect of allegation is against Home Minister and second allegations are against CP himself. If I ask, I will definitely discuss with CM and I will suggest that this is very important and sensitive case. Allegation is made by police authority of Mumbai against Home Minister and also there are series of lapses which was brought to the notice of media by certain sections by Bombay Police which affect the reputation of Bombay Police too. So I honestly feel there has to be in-depth inquiry. Inquiry should be made by such officer or such a person who enjoy full respect in the police administration and at public at large. I am going to suggest, I don't know my suggestion about the gentleman whom I am going to suggest, whether he will accept. I have not discussed with him. But my suggestion to the Chief Minister, he should appoint Julie Ribeiro, former police chief of Maharashtra, Bombay, and also contributed lot for Indian police. Mr. Ribeiro's reputation is very, very high. And if he accepts this responsibility, the truth will come and definitely public at large will start believing the police and Bombay Police particularly. Now if you want to ask anything, certainly you got anything. Sir, पवार साहब, क्या सरकार को किसी तरह का खतरा है क्योंकि बीजेपी ने इसमें अवसर निकाल लिया, आक्रामक है, क्या सरकार को खतरा है? बात ऐसी है कि ये होने के बाद जहाँ तक मुझे मालूम है तो मुख्यमंत्री ये इशू सीरियस ले रहे थे, मैं जानता था, और इस बारे में जो कुछ कदम उठाने की आवश्यकता थी वो आवश्यकता पर अमल करने की तैयारी उनकी थी। उसी समय हमने ये देखा कि प्रतिपक्ष के नेता दिल्ली में आकर जाने के बाद उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस ले ली, उन्होंने डिमांड किया
मैं ये समझ सकता हूँ कि लीडर ऑफ द अपोजिशन की ये जिम्मेदारी है और इसलिए उन्होंने इस तरह की डिमांड की, तो मैं कोई इसको कोई इल्ज़ाम नहीं लगाना चाहता। ये उनका अधिकार है, ठीक है, उन्होंने किया, मगर जहाँ तक सरकार की वो स्टेबिलिटी है, सरकार के स्टेबिलिटी के ऊपर इसका कोई असर नहीं होगा, क्योंकि गवर्नमेंट इज़ वेरी वेरी सीरियस एंड गवर्नमेंट इज फुल्ली अवेयर कि ऑल दिस एलिगेशन इन द फॉर्म ऑफ लेटर रिटन बाय फॉर्मर सीपी, दिस एलिगेशन हैज बीन मेड बाय हिम व्हेन ही वाज शिफ्टेड फ्रॉम इम्पोर्टेंट पोस्ट टू अनइम्पोर्टेंट। पवार साहब, मेरा सवाल ये है, पवार साहब सवाल ये है कि अनिल देशमुख के, पवार साहब आपने फैसला जो है मुख्यमंत्री पे छोड़ दिया है, लेकिन आपको क्या लगता है कि अनिल देशमुख के गृह मंत्री रहते हुए जो जांच आपने सजेस्ट की है वो फ्री एंड फेयर होगी और वो अपोजिशन उस बात को एक्सेप्ट करेगा? नहीं, बात ऐसी कि उनका इस्तीफा लेना या इस बारे में ये डिसीजन डेफिनेटली मुख्यमंत्री की जिम्मेदारी है, वो लेंगे, हमसे बात करने के बाद लेंगे, हम इस पर डिस्कस करेंगे। मैं अभी आगरा से आया हूँ, मैंने किसी के साथ बात भी नहीं की, जरूर ये सब और इसका इम्पोर्टेंस देखने के बाद जो दो तीन अल्टरनेटिव हमारे सामने आ सकते हैं, इसमें आप जो कहते हैं ये भी आ सकता है, मगर ऐसी बात हमने सही नहीं अभी तक की। नहीं नहीं, कोई बैठक बैठक नहीं, मुझे मिलने के लिए मेरे स्टेट के पार्टी चीफ यहाँ के हमारे लीडरशिप पार्टी के नेता आने वाले हैं। सर, सर बीजेपी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर के इस्तीफा मांग रही है, इस्तीफा मांग रही है, कह रही कि इस्तीफा दे दे आप। नहीं ठीक है, वो उनकी जिम्मेदारी, इस्तीफा मांग लेंगे। बात ऐसी है कि मैंने जिस व्यक्ति का नाम सजेस्ट किया है इंक्वायरी के लिए, इन्होंने इसका स्वीकार किया तो कोई इनके रास्ते में आ नहीं सकता, सच्चाई सामने आ सकती। सर, इस घटना के बाद आपके सहयोगी जो दल है, चाहे कांग्रेस हो शिवसेना हो, उनका रुख क्या है? जाहिर है बातचीत 24 घंटों में हुई होगी। मैंने किसी से बात नहीं की, मैंने शिवसेना से बात नहीं की, मैंने इनसे बात नहीं की, मैंने सीएम साहब से खाली बात की यहाँ आते समय कि इस बारे में हमारा व्यू है आपको बताएंगे। बात इतनी सिर्फ ये बात क्या हुई, इतनी हुई। सर, इस तरीके का आरोप क्यों लगा रहे हैं? सीधी बात है कि ये उन्होंने कल आरोप लगाए, इससे पहले क्यों नहीं लगाए, ये भी बात आ सकती है सामने। दूसरी, ये जो उन्होंने इंसिडेंट कहा, एक तो पिछले महीने का या कल के 16 तारीख का था, उसमें 17, 18, 19 ये दो तीन दिनों में इन बारे में उन्होंने क्या नहीं कहा, कुछ नहीं कहा। सडनली जब उनको पता लगा कि उनको मुंबई पुलिस से हटा कर सोमवार को जाना होगा, तब शायद ये बात उन्होंने सामने की। तटस्थ एजेंसी, सीबीआई जैसी कोई केंद्रीय एजेंसी इस मामले की जांच करे, क्योंकि आरोप पुलिस के एक बड़े अधिकारी सरकार के एक बड़े मंत्री पर लगा रहे हैं। इसीलिए मैंने जो नाम सजेस्ट किया है इन सभी के ऊपर है। आपको लग रहा है सरकार गिराने की कोशिश हो रही है इन एजेंसियों के माध्यम से, आपका आरोप है? सरकार गिराने की कोशिश होगी या नहीं मुझे मालूम नहीं, सरकार का इस पर कोई असर नहीं होगा ये मुझे मालूम है, और ये सरकार को इससे एक डिस्टेबिलिटी तैयार करने की कोशिश हो सकती है,
तो भी इससे कुछ होगा। रविशंकर प्रसाद ने कहा इस लेटर पे ही कि सीपी परमवीर सिंह भेज दे भाई शरद पवार को ब्रीफ करने की बात की इन व्हाट कैपेसिटी, उनको पूछिए ना पवार सर। मेरा सवाल है उद्धव ठाकरे की तरफ से अगर आपको अनिल देशमुख के इस्तीफा लेने की बात या हटाने का प्रस्ताव आता है तो आप तैयार हैं? सिंपल ये बात है, ये हाइपोथेटिकल क्वेश्चन है सर, विल द पार्टी टेक इट्स ओन डिसीजन, हाइपोथेटिकल क्वेश्चन है। इस बारे में सीएम साहब के सलाह जरूरी है, हमारे पार्टी चीफ स्टेट के उनका सलाह देंगे, हमारे रजिस्ट्रेशन पार्टी के नेता इनकी सलाह देंगे और जो कुछ कहना है देशमुख जी को वो भी इस बारे में उनका सुनना, ये भी हमारा फर्ज है। और ये करने के बाद आगे क्या करना हम निश्चय तय करेंगे, कल तक करेंगे। नहीं, बात ऐसी है कि ये डेलीबरेशन किया है, ये कैसे किया इस बारे में मैं कोई अभी भाषण नहीं करना चाहता हूँ, मगर ये बात साफ है कि एलिगेशन किए है, इससे पहले क्यों नहीं किया, इससे पहले क्यों नहीं बात की है, अभी क्यों कही? क्या वाजे की जांच परमवीर सिंह तक जाएगी, इसलिए परमवीर सिंह ने ऐसे आरोप किए, आपको क्या लगता है ये पूरा मामला देखते हुए वाजे तक वाजे की जांच जाएगी परमवीर सिंह तक? ये मैं नहीं कह सकता हूँ, मगर ये मुझे बताया गया कि वाजे को री इंस्टेट करने में कुछ इनिशिएटिव इसमें जिन लोगों ने ली, इसमें एक सीपी का नाम है, वहाँ जो कमेटी थी ये कमेटी फेल कर रहे थे एक सीट, तो 16 साल के बाद वाजे को सर्विस में लाने के लिए कुछ न कुछ इसमें हिस्सा उनका है और आने के बाद उनको सबसे बड़ा सेंसिटिव जॉब दिया, वो भी काम उनसे हुआ है। पवार साहब, आपसे अनिल देशमुख दो दिन पहले दिल्ली में जब घर पे मिले थे तो आपने उनको ये कहा था कि कुछ शिकायतें आपकी आ रही हैं, क्या परमवीर से पहले भी आपके पास कुछ शिकायतें आ रही हैं? ऐसे कहा था मैंने, खबरें हैं सर ये, खबरें मुझे मालूम नहीं, परमवीर से पहले भी आपको फडणवीस साहब ने कुछ कहा था ये बात सच है, किसी ने नहीं कहा। पवार साहब सर, आप कह रहे हैं कि परमवीर जिम्मेदार है वाजे को वापस सर्विस में लाने के लिए, लेकिन सवाल ये है कि क्या गृह मंत्री के पास कोई फाइल नहीं पहुंचती, गृह मंत्री के नॉलेज में, सर सुन लीजिए, गृह मंत्री के नॉलेज में क्या सवाल नहीं होता? सवाल ये भी है क्योंकि शिव सैनिक थे वाजे, शिवसेना में थे, नेता विपक्ष ने आरोप लगाया है कि खुद उद्धव ठाकरे ने उनको वापस सर्विस में लेने के लिए पैरवी की थी, वकालत की थी। जहाँ तक मुझे बताया गया इसमें गवर्नमेंट ने यानी आइदर होम मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर इनका उनको री इंस्टेट करने में कोई रोल नहीं, तो फिर उनका रोल क्या है, क्या गृह मंत्री फाइलें नहीं देखते, उनका रोल क्या है? गृह मंत्री सब इंस्पेक्टर के अपॉइंटमेंट करता है। पवार साहब, मुझे कोई तकलीफ नहीं दिखाई। पवार साहब, परमवीर सिंह ने ये लेटर लिखने की घटना घटी है, क्या आपको लगता है कुछ राजनीतिक हवा उसको मिली है और उसके चलते परमवीर सिंह ने ये लेटर लिखा है? मालूम नहीं, मेरे पास कोई इस बात का सबूत नहीं है, मगर मैंने सुना दिल्ली में आकर गए थे जो भूतपूर्व चीफ मिनिस्टर, ये भी दिल्ली में आकर गए थे, कुछ लोगों से बात की थी, उनका वो अधिकार है, मैं नाम नहीं कह सकता, और इसके बाद बार-बार वहाँ एलिगेशन शुरू हो गए। पवार साहब, ये भले कहा जाए कि महाराष्ट्र में मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे हैं, लेकिन दबी जुबान या खुली जुबान ये कहते हैं कि सारी पावर पवार साहब के पास है जो दिल्ली से फैसला लेते हैं। पवार साहब ने क्या फैसला लिया है कि पवार साहब सारे फैसले लेते हैं महाराष्ट्र के, आपका फैसला क्या है अनिल देशमुख को लेकर? कोई अधिकार नहीं, मैं कुछ फैसला देता नहीं, पूछे तो सलाह देता है, नहीं पूछे तो नहीं देता। पवार साहब, आपने भी महाराष्ट्र का नेतृत्व किया है, 100-100 करोड़ रुपए हर महीने की उगाही का, क्या कभी पहले आपने सुना, और क्या ऐसा हो सकता है कि
अगर ये ऐसा आरोप लग रहा है तो उसमें सीपी की कोई भूमिका नहीं हो। सीनियर ऑफिसर एक ऑफिसर को पूछेंगे वो हंसेंगे 100 करोड़ हर महीने की बात करने के बाद। तो कितने मिलते हैं सर? मालूम नहीं आपका क्या एसोसिएशन है, कोई कलेक्शन में आपका कोई इंस्टॉलमेंट होगा, कोई एसोसिएशन होगा तो आप मुझे इन्फॉर्मेशन दे दो। पवार साहब पहले सचिन बाजी को शिवसेना से लिंक किया जा रहा था और परमवीर सिंह ने जो चिट्ठी लिखी है उसमें अनिल देशमुख का नाम ले लिया, ऐसी स्थिति क्यों बन रही है कि बार बार घूम करके सरकार के ऊपर ही सब कुछ आ रहा है? बात ऐसी है कि जो सीपी के बारे में कुछ कदम उठाए शायद उनको पसंद नहीं होगी, शायद दुखी होगी और ये जिम्मेदारी अपने सिर पर नहीं आनी चाहिए, इस बारे में डाइवर्सन की तकदीर हो। सर आपने कहा अनिल देशमुख के जो रेजिग्नेशन है उसका भी एक अल्टरनेटिव ओपन है, क्या क्या ऑप्शन है सर? क्योंकि बीजेपी ये कह रही है कि एक इंडिपेंडेंट इंक्वायरी नहीं हो पाएगी जब तक होम मिनिस्टर अनिल देशमुख रहेंगे, इस पे क्या? ये मैंने कहा है कि हम जिस व्यक्ति का नाम दे रहे हैं वो इंडिपेंडेंट कर सकते, इस पर हमारा भरोसा है। एक जहाँ तक मेरे पार्टी के स्टेट प्रेसिडेंट, वहाँ तक मेरे लीडरशिप पार्टी के नेता, इन सबों के साथ हम कल बैठ कर बात कर सकते हैं, कोई भी अल्टरनेटिव मुझे मालूम है जो कुछ नहीं। और साहब आपने एक बात और कही, हम आगे जा सकते हैं। एक बात आपने और कही कि परम वो समझ में नहीं आया, क्या परमवीर आप करेंगे? परमवीर भी दिल्ली आकर गए थे और इनसे देवेंद्र फडणवीस से भी कुछ मुलाकात हुई है आरोप लगाने के पहले, क्या आप ये कह रहे हैं कि परमवीर सिंह जो आरोप लगा रहे हैं उसके पहले उनकी अपोजिशन के नेताओं से और जो फडणवीस और उनकी मुलाकात हुई थी उसके बाद ये आरोप लगा रहे हैं? बात ऐसी है कि उन्होंने कई लोगों के साथ बात की होगी, मेरे पास कोई खास सबूत नहीं है, मगर मैं ये समझ सकता हूँ कि प्रतिपक्ष के नेता ने इसमें कुछ इल्ज़ाम लगाए तो उनका फर्ज है, इनका अधिकार है, इसे हम सीरियसली लेते हैं। सर, मुझे लगता है कल या परसों हम बैठेंगे, कल ही बैठेंगे, कल डिसाइड कर देंगे कल, हाँ क्योंकि आने के बाद बैठेंगे। सर आपका प्रश्न आरोप कर रहा है सर कि इसमें बेटिंग का भी एंगल है और उसमें मंत्री और पुलिस अफसर भी इसमें इन्वॉल्व है, नीतीश ने भी अभी एक ट्वीट किया है जिसमें पुलिस अफसर इन्वॉल्व है बड़े लेवल पे, बजे के मार्फत ये पूरा किया जा रहा है। क्या क्या बेटिंग का भी इसमें एंगल है? मुझे मालूम नहीं, मैंने सुना नहीं बेटिंग का। इसमें दो इंची जो है, एक सीपी ने किए हुए एलिगेशन एंड बी दिलकर की आत्महत्या, ये दो इश्यूज इसमें है। सीपी ने अपने क्रिएटर में लिखा है कि दिलकर के इशू पर मेरे ऊपर दबाव लाया कि यहाँ केस FIR करे, भाई 7 बार जो एंट्री होता है जिसकी आत्महत्या मुंबई शहर में होती है तो इसका कॉग्निशन पुलिस को लेना पड़ता है, नहीं लेना ये ठीक नहीं है और इस बारे में कुछ कहा होगा ये तो इसमें मुझे कोई गलती लगती है। सर जब परमवीर आपसे मिले थे क्या क्या बातें हुई थी आप दोनों के बीच में? उससे उन्होंने बताया कि भाई मुझे जो शिफ्टिंग से बात हो रही है मेरे ऊपर अन्याय हो रहा है। अनिल देशमुख बारे कुछ भी चर्चा नहीं की उन्होंने आपसे? परमवीर जब आपसे मिले तो उन्होंने अनिल देशमुख ने ये बात कही कि मेरे डिपार्टमेंट में पॉलिटिकल इंटरफेरेंस होता था, इतना कहा। सर इज इट पुटिंग अ बैड रेपुटेशन टू द पार्टी दैट द होम मिनिस्टर हैज बीन गिवन एलिगेशन? इसमें सच्चाई क्या है? ये बाहर आने के बाद होगा आज नहीं। एंड डू यू थिंक दैट ही शुड विथड्रॉ फ्रॉम द पार्टी फ्रॉम द पोस्ट टिल द टाइम इज सर आज अगर कोई मीटिंग नहीं है तो हम लोग जाएं? सर कोई मीटिंग है क्या शाम को? कोई अगर मीटिंग नहीं हो तो हम लोग जाएं? मीटिंग है क्या सर आज? ये सर शाम को है मीटिंग बता दीजिए सर, मीटिंग पोस्टिंग है बाहर, रुकना पड़ेगा सर 8 के 8 बजे तक। हाँ आज छुट्टी ले रहे ना संडे सर? संजय राउत आएंगे मिलने शाम को? आज संडे है सर आपका है। हेलो एक सेकंड होल्ड करो भाई, पवार साहब ने बोल दिया उनका भी संडे है। हेलो नेताओं से आपकी स्थानीय नेताओं से महाराष्ट्र
Yes, I can hear you. ओके तो आज 7 बजे नहीं है कोई बैठक, आज 7 बजे नहीं है और अभी शाम को 5 बजे संजय राउत से भी बैठक नहीं है, नहीं है संजय, इनसे बात हुई थी फोन फोन पे संजय राउत से कुछ बात हुई? अरे कंफर्म कर,